नमस्कार सभी साथियों को। प्रिय साथियों, आज मैं आप सभी को पुरानी खांसी के बारे में कुछ बताना चाह रहा हूं और उसके उपाय अपने ही घर में करके ठीक हो जाएंगे। अगर किसी साथी को या किसी माता बहन को पुरानी से पुरानी खांसी है, उसको एकदम 2 दिन में, सिर्फ 2 दिन में ठीक करने का इलाज बता रहा हूँ। तो सबसे पहले 1 गिलास पीने का पानी पूरी अच्छी तरह उबाल लें और उबलते हुए पानी के अंदर 1 चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल लें और स्वाद के अनुसार हमारा जो सब्जी में यूज करते हैं वो नमक डाल लें। और इसके पूरा उबालने के बावजूद उबलते हुए में 1 आध चम्मच देसी घी का और डाल लें। इन तीनों को अच्छी तरह उबाल करके फिर नीचे उतार लें, चूल्हे से नीचे उतार दें उस पानी को। जब पीने के लायक हो जाए तब 1 कप में डाल करके उसमें आधा नींबू काट करके जितनी भी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा निचोड़ने का उसके अंदर प्रयास करें। आधा नींबू निचोड़ करके उसको हमें सुबह भी ले सकते हैं और शाम को खाना खाने के तुरंत बाद भी ले सकते हैं। इससे सिर्फ 2 बार करने से ये उपाय मैं दावे से कहता हूँ, कितनी भी पुरानी खांसी है तो एकदम ठीक हो जाएगी। आप सभी कर सकते हैं अपने घरों में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद।